क्या आपने कभी ये सोचा है कि जो फ्यूल टैप आती है उसके नीचे ये एक बाउल जैसी चीज़ क्या लगी रहती है? अभी इसको खोल करके देख लेते हैं। इसके अंदर बेसिकली पेट्रोल है थोड़ा सा, एंड इसके नीचे जमा होता है कचरा। तो ये एक तरीके का फिल्टर है आपके पेट्रोल के लिए, और इसको आपको टाइम टू टाइम साफ़ करना रहता है हर थर्ड या फोर्थ सर्विस पर, मतलब 6,000 से 10,000 किलोमीटर के बीच में। जिससे होगा ये कि ये साफ़ रहेगा। तो वैसे तो ये कंटेमिनेशंस को नीचे ही रखता है, बट ऑब्वियस सी बात है सारी चीज़ें फिल्टर नहीं हो पाती हैं। तो अगर इसमें पेट्रोल रहता है तो चांसेस हैं कि जो हल्के डर्ट पार्टिकल्स हैं जो कि इसमें जमा हो रखे हैं वो इस लाइन के थ्रू आपके कार्बोरेटर में जाएंगे, एंड फ्यूचर में फिर आपको इसको और ज़्यादा जल्दी क्लीन करना पड़ेगा। तो इसलिए ये भी एक जर्नल मेंटेनेंस का पार्ट होना चाहिए। एंड अभी आपको ये भी पता चल गया है कि इसमें होता क्या है।